हेलो गाइस, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। मैं हूं डॉक्टर अरुण और आज मैं बात करने वाला हूं एक बहुत ही फेमस सिरप जेडेक्स के बारे में। गाइस, ये ड्राई कफ की सिरप है। अगर आपको किसी भी प्रकार की सूखी खांसी आती है तो उन सभी को ठीक करने के लिए ये सिरप बहुत ज्यादा फायदेमंद और बहुत ज्यादा इफेक्टिव माना जाता है। बात करें दोस्तों इसके फार्मूले की, तो इसमें आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड के साथ साथ क्लोरफिनेरामाइन मैलिएट देखने को मिल जाता है। गाइस, इस सिरप को बहुत ही फेमस कंपनी डॉक्टर रेड्डी के द्वारा बनाया जाता है। बात करें अगर इसके प्राइस की दोस्तों, तो ये आपको 191 रुपीज के अप्रोक्सीमेटली देखने को मिल जाता है।